शशि और अमृता जी आपके लिए प्यार मोहब्बत शायरी लेकर आए हैं। तो चलिए शायरी स्टार्ट करते हैं। बेपनाह मोहब्बत तुमसे मिलकर हुई, बेपनाह मोहब्बत तुमसे मिलकर हुई। इस मेरे दिल को खुशी तुमसे मिलकर हुई, इस मेरे दिल को खुशी तुमसे मिलकर हुई। पाया सब कुछ दुनिया में मैं, पर जीवन में खुशी तुमसे मिलकर हुई, पर जीवन में खुशी तुमसे मिलकर हुई।